हाय एवरीवन, मैं आपका दोस्त साहिल स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। आज की वीडियो में अनबॉक्स करेंगे Redmi Note 11 5G, जो इंडिया में आज Redmi Note 11T 5G के नाम पे लॉन्च हो रहा है। इसमें 4GB वेरिएंट मिलेगा आपको, 6GB वेरिएंट भी मिलेगा और 8GB वेरिएंट भी मिलता है। इसमें LPDDR4X का सपोर्ट है, UFS 2.2, मीडियाटेक डिमेंसिटी 810 जो 5G चिपसेट है उसके साथ ही फ़ोन आता है। इसके बॉक्स के अंदर आपको एक छोटा सा बॉक्स मिलेगा जो हम आगे दिखाएंगे। फिर हमें मिलता है फ़ोन जो 3 कलर्स में आपको अवेलेबल होगा। देखते हैं इंडिया में कितने कलर्स लाते हैं। और उसके बाद हमें मिलता है यहाँ पर चार्जर। जी हाँ, इस फ़ोन में मिलता है आपको 33 वॉट का चार्जर, साथ में 5000 mAh की बैटरी। कंपनी क्लेम करती है ये 0 to 100% ऑलमोस्ट 62 मिनट्स में लाएगा, मतलब 33 वॉट। चलो ठीक है, नॉट बैड। और यहाँ पर आपको टाइप सी चार्जिंग केबल भी मिलती है जो मेरे हिसाब से ठीक है। मेरे हिसाब से इसका प्राइस इंडिया में 15,000 के पास आना चाहिए तो ही मज़ा आएगा। बाकी देखते हैं, थोड़ी देर में बदल जाएगा। यहाँ आपको सेम इजेक्टर टूल, एक सिलिकॉन कवर और कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल है जो हमें देखने का इतना शौक नहीं है। तो मैं आपको फ़ोन की सिम ट्रे दिखा देता हूँ। तो इस फ़ोन में बहुत ज़्यादा खूबियाँ भी मिलेंगी, कुछ कमियाँ भी दिखेंगी जो हम दोनों इस वीडियो में बात करेंगे। सिम ट्रे में आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, मतलब 2 नैनो सिम और 1 माइक्रो SD कार्ड। इसमें आपको 128GB और 256GB वाला वेरिएंट मिलता है। माइक्रो SD कार्ड का सपोर्ट है तो आप अपने हिसाब से अकॉर्डिंगली आप कोई भी ले सकते हो। और सिंगल पंच होल के साथ आता है। टॉप पे आपको IR ब्लास्टर जो Xiaomi ज़रूर देता है, नॉइस कैंसलेशन और स्टीरियो स्पीकर मिलता है। ये एक प्लस पॉइंट है, इस प्राइस रेंज में भी स्टीरियो स्पीकर दे रहा है जो काफ़ी बढ़िया है। बॉटम की बात की जाए तो 3.5 mm ऑडियो जैक इसमें है जो काफ़ी बढ़िया लगा। माइक, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर, तो स्पीकर स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं। 8.8 mm थिकनेस है इस फ़ोन की। 195 ग्राम का ये फ़ोन है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम की और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट वाला पावर ऑन बटन मिल जाता है। प्लास्टिक बैग के साथ ये फ़ोन आता है तो जिनको ग्लास पसंद है उनको पसंद नहीं आएगा, मेरे हिसाब से ठीक है। यहाँ पर 5 कैमरे का सेटअप बनाया है मगर इसमें सिर्फ 2 कैमरे मिलते हैं। 2-3 चीज़ें ऐसे ही ठोक दी हैं। फ्रंट की बात कीजिए तो 6.6 इंच का IPS LCD स्क्रीन के साथ ये फ़ोन आता है। 1080x2400 का स्क्रीन रेजोल्यूशन, 20:9 का एक्सपेक्ट रेशो, सिंगल पंच होल मिलता है। IP53 डस्ट एंड स्प्लैश प्रूफ मिलता है। मेरा वॉलपेपर भी आप देख सकते हो जो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बाकी HDR10 का सपोर्ट नहीं मिलता। बाकी हम और टेस्ट करेंगे और इंडियन यूनिट का मैं टेस्ट करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने आपको अभी चाइनीज़ वेरिएंट की अनबॉक्सिंग दिखाई। इंडियन की भी जल्दी हमारे चैनल पे और रिव्यू भी आ जाएगा। तो बात करते हैं अबाउट फ़ोन के बारे में। तो इसमें मिलेगा आपको MI UI 12.5, साथ में ये मेरा है 128GB वाला वेरिएंट। इसमें मिलता है मीडियाटेक डिमेंसिटी 810 चिपसेट के साथ ये आता है और एंड्रॉयड वर्जन 11 इसमें आपको मिल जाएगा, तो कोई इतना इशू की बात नहीं है। साथ में इस फ़ोन में आपको मिलता है 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, 60 हर्ट्ज़ और 90 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट मिलेगा। कैमरे की बात करते हैं, इसमें आपको 5 कैमरे दिख रहे हैं मगर सिर्फ 2 कैमरे हैं। एक है 50 मेगापिक्सल का और एक है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। एक लेंस दिया है, एक रेड डॉट है, एक AI लिखा है। फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का है। तो मेरे हिसाब से कैमरे में थोड़ी इंप्रूवमेंट चाहिए। मैंने अभी आपको ज़्यादा पिक्चर्स नहीं दिखा रहा मगर जो कैमरा है मुझे सो लगा, कुछ बहुत बढ़िया कैमरा नहीं लगा। इवन 50 मेगापिक्सल का भी कैमरा लगा के दिया गया है। बाकी हम फीचर्स देख लेते हैं कैमरे क्या क्या मिलेंगे। अगर आप इसका कैमरा रिव्यू या कैमरा कंपैरिजन चाहते हो किसी फ़ोन के साथ, मतलब इस प्राइस रेंज में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मेन चीज़ मुझे इसकी अच्छी लगी, अगर ये अंडर 15,000 आता तो काफ़ी अच्छी डील मिल जाएगी इंडिया में आपको। बाकी अभी कुछ घंटों में हमें पता चल जाएगा। कैमरा मुझे सो लगा, बहुत खास नहीं लगा, मगर इसमें 3.5 mm ऑडियो जैक मिलेगा आपको, स्टीरियो स्पीकर मिलेंगे जो काफ़ी बढ़िया है।